हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अक्षय जाखड़ और आपका मेरे पावर स्ट्रोक ट्रैक्टर्स चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले आप हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कीजिए लाइक। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं महिंद्रा 605 DI MS अर्जुन नोवो, और इसके बारे में आपको सर जानकारी देंगे। तो सर, पहले तो अपना नाम बताइए। केवल सिंह है, महिंद्रा कंपनी से। जी सर, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो सर, इसके ट्रैक्टर के टोटल फीचर है उनकी जानकारी हमें दीजिए, दर्शकों को बताएं। ये सर हमारा महिंद्रा का न्यू प्रोडक्ट है। जी सर। 605 DI MS। जी ये सर। 4 व्हील ड्राइव में लॉन्च किया है अभी रिसेंट कंपनी ने। हाँ जी सर। तो और ये कितने इसमें HP का है सर? ये 49.9 HP का है। मतलब 50 HP का है। 50 HP का है। ये इसमें 4 व्हील ड्राइव है और इसमें 2 व्हील ड्राइव भी मिल जाएगा 40। अच्छा सर, दो ऑप्शन है इसके अंदर। ऑप्शन है, 2 व्हील जी भी सर। मिल जाएगा और 4 व्हील भी मिल जाएगा। और ये 4 सिलेंडर में है। 4 सिलेंडर ट्रैक्टर है। और सर, इसके अंदर जो पंप लगा है, फ्यूल पंप, वो कौन सा है? रोटरी है या इनलाइन है? वो इनलाइन का ही आता है। इनलाइन पंप दिया गया है। और सर, इसका जो फ्रंट टायर है वो कितने का है? फ्रंट टायर इसका है 8-3-24 का है। 8-3। हाँ, जो रियर टायर है वो 14-28 में आता है। जी सर। और इसकी जो गियर स्पीड है वो उसके बारे में सर हमें। इसकी जो गियर स्पीड है हाई लो मीडियम में है। हाई लो मीडियम 3 स्पीड दी गई है इसके जैसे अंदर। दूसरी कंपनी में आता है 4, जैसे आता है जो टॉप का 4 आता है, इसमें टॉप 5 का है। अच्छा, 5 गियर दिए गए हैं इसके अंदर। नंबर ऑफ गियर 5 है। जी सर। और इसमें एक और फीचर बहुत बढ़िया चेंजर लगा हुआ है। शटल शिफ्ट। हाँ, शटल लीवर लगा हुआ है। जितने गियर आगे और उतने ही पीछे कर सकते हैं। जी सर। और सर, इसके अंदर फ्यूल टैंक कितने लीटर का है? इसके अंदर जो फ्यूल टैंक आता है 66 लीटर का आता है। 66 लीटर का फ्यूल टैंक है। और जो एयर क्लीनर है उसके अंदर सेंसर लगा होगा। हाँ जी, हाँ जी सर। और सर, जो इसकी PTO RPM है उसके बारे में थोड़ा हमें जानकारी दीजिए। पीछे बता देता हूँ। PTO इसकी आती है हमारी फॉरवर्ड और रिवर्स में आती है PTO। अच्छा, फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों है फॉरवर्ड मतलब? और रिवर्स में आती है PTO। जी सर। उनकी स्पीड जैसे 540 और स्टैंडर्ड और रिवर्स में आती है। ठीक है जी सर। और स्टैंडर्ड और रिवर्स और 540 RPM। RPM फॉरवर्ड और रिवर्स। अच्छा, 540 RPM है। और इसमें डबल डिस्ट्रीब्यूटर आ रहा है कंपनी की तरफ से। जी सर। ठीक है। और 14/28 में आ रहा है। और 14 पर इसमें जो PTO का क्लच है वो अलग ही दिया हुआ है। पेडल अच्छा। के साथ कनेक्ट नहीं है। अलग से क्लच दिया गया है, सेपरेट क्लच दिया गया है। सेपरेट क्लच दिया हुआ है। जी सर। और ये फ्यूचर को देख के बनाया हुआ ट्रैक्टर है। अच्छा, जैसे आने वाले समय युवा आप- हाँ। युवा लोगों के लिए। जैसे इसमें और भी 2-3 ऑप्शन है। जैसे आपने फ्रंट PTO लाना हो जी सर। उसके साथ किक लग जाती है। अच्छा, फ्रंट आगे जो PTO लगता है उसके लिए भी। AC कैबिन करवाना हो तो उसी हिसाब से इसका डिज़ाइन दिया हुआ है। जी सर। और सर, इसका जो PTO HP है वो कितने HP है? PTO HP इसका जो की दिक्कत PTO होती है HP हमें। वो 44 हॉर्स पावर का PTO है। अच्छा, 44 हाँ, 44 HP का इसका PTO है। तो सर, धन्यवाद वीडियो में जानकारी देने के लिए। तो चलिए दोस्तों, मैं एक बार आपका व्यू करवा देता हूँ इसे। ये देखिए, काफ़ी बड़ी हेलोजन लाइट दी गई है। बड़ी शानदार लुक है दोस्तों इसकी फ्रंट से। और 4x4 और इसके अंदर आपको ऑप्शन भी मिलेगा 2WD 2 व्हील ड्राइव के लिए भी। और ये दोस्तों, ये है ओपन करने के लिए बोनट को, सिंगल पीस बोनट दिया गया है इसके अंदर। और इनलाइन पंप दिया गया है। ये देखिए, इनलाइन पंप टूल बॉक्स के साथ। ये देखिए, फुट स्टेप किसान भाई को ऊपर चढ़ने के लिए। काफ़ी बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस दे रखा है इसका। काफ़ी बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस है। और डिजिटल मीटर है दोस्तों इसका, ये देखिए। और ये शटल शिफ्ट गियर दिया गया है। शटल शिफ्ट गियर है, इससे हम बिना गियर चेंज किए इससे फॉरवर्ड और रिवर्स कर सकते हैं। और ये मीटर, और ये देखिए दोस्तों, एडजस्टेबल है ये भी। और ये रेस दी गई है, यहाँ से हम आगे पीछे कर सकते हैं। और दोस्तों, बैक मिरर, काफ़ी बड़ा ग्राउंड। और सस्पेंडेड पेडल दिए गए हैं दोस्तों, डबल क्लच के साथ। और ये क्लच है PTO की, जो अलग से क्लच दी गई है इसके अंदर। और ये हाई लो मीडियम और न्यूट्रल। और ये देखिए, फॉरवर्ड और रिवर्स के लिए PTO गियर भी दिया गया है इसके अंदर। तो काफ़ी बड़ा ट्रैक्टर है दोस्तों ये। और ये है लॉक, हैंड ब्रेक और लिफ्ट देखिए दोस्तों, इसकी लिफ्ट कैपेसिटी है वो 1800 kg लिफ्ट कैपेसिटी है इसकी। और ये डिफरेंशियल लॉक भी दिया गया है। 5 गियर स्पीड है दोस्तों इसकी।
5 गियर स्पीड में ये ट्रैक्टर आपको मिलता है। तो और ये 4WD गियर यहाँ पे दिया गया है और इसकी सीट है उसे हम एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, आगे पीछे कर सकते हैं ड्राइवर की सीट को। तो काफ़ी बड़ा ट्रैक्टर है दोस्तों ये। और धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, लव यू ऑल।